Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I am back again with the new video. तो आज हम लोग जा रहे हैं गाड़ी की सर्विस कराने के लिए। जो कि पहले हम जाएंगे शोरूम को जाके सामान वामान लेके फिर गाड़ी को रिपेयर कर लेंगे। फिर कल रात को गोवा निकलने वाले हैं हम लोग। तो चलिए कल रात को 4 बजे निकलूँगा मैं यहाँ से, जो कि यहाँ से पहला बीजापुर से बेलगाम से गोवा। तो मेरा एक दिन का स्टे भी है बेलगाम में, क्योंकि मुझे थोड़ा सा वहाँ पे काम है। ये व्लॉग तो कल आ जाएगा इंशाअल्लाह। It's hope that dies the last. To never give up, to never back down. I believe it's true. Every day the sun rises again for you. Live your life, live your dream. It's the sound of soul in me. Live your life, live your dream. अभी यहाँ पे फुल क्लोजिंग में चलते हुए भाई साहब हमारे। तो पहले यहाँ से चलते हैं मैकेनिक के पास, क्योंकि वो पहले चेक करेगा क्या क्या गया है। मेरे को तो लगता है डिस्क पैड गए और अपना ऑयल चेंज करवाना है, कूलेंट डलवाना है और अपना थोड़ा सा सर्विसिंग, चेन लूप। क्योंकि लॉन्ग ये है ना, मतलब अपना लॉन्ग राइड है ना, तो उसके लिए अपने को चेन लूप कंपलसरी कराना पड़ेगा 500 किलोमीटर पर। तो अभी पहला चेन लूप ये भी कराएंगे। उसका स्प्रे भी लेना है मेरे को, चेन स्प्रे। देखते हैं कहाँ पे मिलता है वो। अभी शोरूम में तो नहीं होगा मेरे ख्याल से, फिर भी चेकआउट करते हैं एक बार। ऑयल सील भी गया है इसका, कौन सेट गया है इसका। बिना कूलेंट के चला रहा हूँ मैं इसमें, बिना कूलेंट के, जो कि इंजन भी सीज कर सकते हैं। क्लोज कॉल। अभी हम लोग आ चुके हैं सामान लेने के लिए।
पेन जिसका मैं तो गाड़ी लेके आ चुका हूँ डॉक्टर के पास, जो कि हमारा मैकेनिक है, और मेरा दोस्त आया था मेरे को लेने के लिए। आपका गाड़ी रेडी हो जाती तो लेने होगा। तो आप लोगों को अच्छा लगा होगा।